दोस्तों नमस्कार, आप सब कैसे हैं। दोस्तों आज आप लोगों के बीच में एक वीडियो लेकर के आया हूँ, जिसमें कि आपको मैं दिखाऊंगा कि ये जो टावर है रॉक स्टार नाम से है, और इसमें क्या है, आवाज़ का प्रॉब्लम है। आज मैं वही रिपेयरिंग करने जा रहा हूँ। आवाज़ में जो खुल के आवाज़ आनी चाहिए वो आती नहीं है, धमक भी कम है, और आगे का जो ये स्पीकर वगैरह है इसमें भी आवाज़ नहीं आ रही है। कस्टमर का कहना है कि चलते चलते ये पार्टी में बज रहा था और एक बैग इसका आवाज़ बैठ गया। तो आज मैं इसको रिपेयरिंग करने जा रहा हूँ। देखिए कि आखिर इसमें क्या प्रॉब्लम होता है जिससे ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो अंदर हम इसको खोल के बाद में दिखाएंगे। पहले जो है हम इसको चालू करके आप लोगों के सामने दिखाते हैं कि इसका फुल 50 डिजिट वॉल्यूम हो जाएगा, फिर भी आवाज़ इसका कैसा सुनने में आता है। देख सकते हैं वॉल्यूम मैक्स कर रखा हूँ मैं, 50 डिजिट पे आ गया, वॉल्यूम फुल है, फिर भी इसका आवाज़ जो है एकदम चिड़चिड़ापन की तरह बैठा हुआ आवाज़ है। वॉल्यूम फुल है, इसका बास ट्रेवल दोनों फुल है। ऑफ कर दिए। अब हम इस पैनल को खोलेंगे पीछे से और फिर हम चेक करते हैं कि आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों इसमें जो ये 4 एसी है, इसमें 20-50 का 4 एसी लगा पड़ा है, और उसमें एक एसी जो है हमारा इसका फायरिंग मार रखा है। ये देखिए आग लग गया है इसमें। एक ये एसी ठीक है, ये एसी ठीक है, और ये एसी ठीक है। ये ठीक है, ये कैसे पता चलेगा, अभी हम आपको चेक करके दिखाते हैं। इसके लिए हम पहले इसका स्विच ऑन कर देंगे। ऑन कर दिए हैं। उसके बाद में हम ब्लूटूथ मोड पे दे दिए, और उसका जो ग्रिड का पिन है सभी एसियों का, उस पर हम क्लिक करेंगे। तो जो एसी ठीक होगा उस पर ग्रिड आएगा, जो नहीं होगा ठीक उस पर ग्रिड नहीं आएगा। ये देखिए एक एसी मेरा ये है, इस पर मेरा ग्रिड आ रही है। ये वाला एसी जो फायरिंग मार रखा है वो है, तो उस पर नहीं आ रही है। इस पर मेरा ग्रिड आ रही है, और एक इस पर भी ग्रिड आ रही है। ये और ये एसी दोनों मिला के इसका बेस जो बजता है धमक, उसके लिए है, जो 8 इंच का इसमें धमक लगा पड़ा है। और एक ये एसी जो होता है ये बाहर के आगे का स्पीकर के लिए होता है, और एक ये जो होता है ये ट्विटर के लिए होता है। ये ट्विटर का है और ये स्पीकर का है। तो इसमें स्पीकर का एसी खराब है, इस एसी को मैं चेंज करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका साउंड फिर कैसा लाजवाब बन जाता है। तो मैं स्विच ऑन कर दिया। ना तेरी बहन ना तेरी साटन मेरी मुरलिया, तूने बंसुरी चुराए, राधे के तूने बंसुरी। तो आप देख सकते हैं इसका आवाज़ कितना फुल हो गया, कितना सॉलिड आवाज़ है, मस्त आवाज़ बन गया इसका। बस यही एक एसी के प्रॉब्लम से इसका ये एसी ख़राब था, जो एसी चेंज करने पे जो है इसका इतना बढ़िया साउंड हो गया, सुन सकते हैं आप। Maximum volume. तो धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि नए नए वीडियो आपके पास में जल्द से जल्द पहुंचता रहे। फिर नए नेक्स्ट वीडियो लेकर के आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।